ये है दुनिया का सबसे फेमस और खतरनाक अल्फा लायन स्कारफेस, जिसकी बहादुरी के किस्से बहुत मशहूर हैं, जिसमें से एक है स्कारफेस वर्सेस हिप्पो फाइट। लेकिन क्या एक बब्बर शेर हिप्पो को मार सकता है? एक हिप्पो की स्किन इतनी मोटी और हड्डियां इतनी डेंस होती हैं जिसे नॉर्मल बुलेट शॉट भी नहीं मार सकता, और ऊपर से 1800 PSI की बाइट फोर्स हिप्पो को एक शेर के सामने अनबीटेबल बनाती है। लेकिन स्कारफेस अकेला किंग नहीं बना, उसे सपोर्ट थी अपने 3 खुखार भाइयों की, मोरानी, सिकियो और हंटर, जो 4 मस्केटियर्स के नाम से मशहूर थे। और जब ये 4 भाई साथ होते थे तो हिप्पो तो क्या, डायनासोर को भी पंगा लेने से पहले 4 बार